हेलो किसान साथियों, आप लोग देख सकते हैं कि हमारा मुर्गी कैसे बाहर चर रहा है। इसको हम लोग बाहर चरा करके फीड का कॉस्टिंग बहुत कम करते हैं। आप फीड का कॉस्टिंग कम करेंगे उसके बाद ही आपको कुछ बचत होगा। तो इसीलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए कि इसको फ्री रेंज में चराएं। इसको बाहर का भी दाना दे और जो आता है इसका स्टार्टर वो भी खिलाए, लेकिन अधिकतर दाना इसको बाहर का दें। तो इसको हरा घास दे सकते हैं आप लोग, जय जनेरा ये सब दे सकते हैं। कुछ आपको जो घर में बेस्ट हो ये सब दे सकते हैं। ग्रोथ के लिए भी कुछ दवाई चला सकते हैं आप लोग। तो इस पे ध्यान दीजिए और इसको बाहर भी खुला रेंज में इसको ज़रूर रखिएगा। फ्री रेंज में रहता है तो ये बीमारी कम होता है।